हेलो बांदगी वालों, आप देख रहे हो बांदगी की धौली गुमटी की पुलिया जिसका काम पूरा हो चुका है। अभी बांदगी में आप जाओगे तो आपको बहुत अच्छा नज़ारा दिखेगा। आप डायरेक्ट अलवर सिकंदरा मेगा हाईवे से कोलाना जेल के पास होके डायरेक्ट धौली गुमटी पुलिया होते हुए राजेश पायलट कॉलेज आप बांदगी में जा सकते हो। आपको बहुत अच्छा नज़ारा है, आप देख रहे होंगे कितना अच्छा नज़ारा हो चुका है और अभी जल्दी ये पुलिया चालू हो जाएगी सुचारू रूप से। धन्यवाद।